ये पुल गढ़ा टोली और हरिजन बस्ती को जोड़ती थी। कल तेज बारिश की वजह से ये पुल पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। इस पुल का निर्माण 1980 में YMCA के द्वारा कराया गया था। इस रास्ते से हजारों की संख्या में लोगों का आना जाना लगा रहता है। वर्ष 2017 में ये पुल टूट गया था। इसको लेकर मोहल्ले के लोगों ने रांची की मेयर आशा लकड़ा, डिप्टी मेयर संजीव विजयवर्गीय और वार्ड नंबर 11 की पार्षद को लिखित रूप से सूचना दी थी। पिछले वर्ष इसके फिर से निर्माण को लेकर आश्वासन दिया गया था, लेकिन काफी महीने बीत चुके हैं। इनकी समस्या का समाधान नहीं हो पाया। ये पुल आता है कांटा टोली से हरिजन बस्ती होते हुए और ये गढ़ा टोली, इसमें कम से कम इधर खोरहा टोली बहुत से रास्ते में चल जाता है। ये मौलाना आजाद कॉलोनी, ये मतलब डॉन बॉक्स रोड निकल जाता है, कोकर निकल जाता है। ये बहुत रोड में जोड़ता है। जब बीच ट्रैफिक जाम होता है तो बहुत लोग इस पे से पार होते हैं, बहुत मोटरसाइकिल वाले का लाइन लगा रहता है। लेकिन अभी ये पुल टूट जाने से सबको दिक्कत हो रहा है। जब जब तेज बारिश होती है, इस रास्ते से लोगों का आना जाना पूरी तरह से बंद हो जाता है। कई लोग यहाँ गिर भी चुके हैं, फिर भी इनकी सुनने वाला कोई नहीं। जो बारिश हुई उस समय पूरा गढ़वाल भर गया था। नाला जो है पूरा लबालब भरा हुआ था। लग रहा था कि अब बस्ती की ओर पानी पहुंच जाएगी और उसमें सारे लोग, हम लोग देख रहे थे कि किस तरह से पानी को रोका जाए, लेकिन पानी ऐसा है कि रास्ता अपना बना के पुल उल तोड़ते उड़ते निकल गया। बरसात की मार झेल रहे इलाके के लोगों का सवाल है कि आखिर चुनाव समाप्त हो गए हैं, अब इनकी फरियाद कौन सुनेगा? इनके अच्छे दिन कब आएंगे? कैमरामैन अविदास के साथ अंजनी कुमार, न्यूज़ 11, रांची।